क्या तुम्हें भी यही लगता है कि पानी में देर तक रहने से हमारे हाथ फूलकर ऐसे से ऐसे हो जाते हैं? तो तुम भी गलत हो। देखो, तुमने नोटिस किया होगा, जब तुम हाथों को पानी में ज्यादा देर रखते हो तो उंगलियां झुर्रीदार हो जाती हैं। लेकिन क्या ये सिर्फ पानी की वजह से होता है? असल में ये तुम्हारे नर्वस सिस्टम का काम है। जब उंगलियां पानी में रहती हैं तो नर्व्स सिग्नल भेजती हैं, जिससे स्किन थोड़ा सिकुड़ जाती है, जिससे हमारे हाथ और पैरों की ग्रिप अच्छी होती है, जिससे हम फिसलनदार जगह पर फिसलते नहीं। साइंटिस्ट्स मानते हैं कि ऐसा इसीलिए होता है ताकि गीली चीजों को पकड़ना आसान हो जाए। यानी ये कोई डैमेज नहीं, बल्कि बॉडी का स्मार्ट फीचर है।